गाइस वेलकम बैक टू द वीडियो। तो आज का दिन बड़ा इंटरेस्टिंग है। आज जुम्मा भी और अच्छी खासी बारिश हो रही है बड़े दिनों बाद। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसी बारिश हो रही है। आप देख सकते हैं ये बारिश हो रही है, हम खिड़की तक नहीं खोल सकते क्योंकि पानी अंदर आ जाएगा। और बहुत तेज़ बारिश हो रही है जैसे आप देख सकते हैं। पानी इतना भरा हुआ है, अभी इतना पानी खड़ा हुआ है इधर कि गाड़ी निकलने की जगह नहीं, इतना पानी खड़ा हुआ है। देखें इतना पानी खड़ा है इधर। तो अभी हमने जुम्मा पढ़ लिया। जुम्मा जैसी ख़त्म हो उस तक की बारिश रुक गई। तो मैं भी अभी का मौसम दिखाता हूँ कि अभी मौसम कैसा हो रहा है। आप देख सकते हैं बहुत कड़कती हुई धूप आई है। आज डे 2 और देखें कितनी ज़्यादा बारिश हो रही है दुबई में। कि बहुत टाइम बाद इतनी बारिश हो रही है, बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। तो आप जैसे देख सकते हैं मेरे पीछे पूरा समंदर है। मैं आपको दिखाता हूँ और पानी मेरे कैमरे पर है तो मैं दिखाता हूँ आपको पूरा। जैसे आप देख सकते हैं पूरा नज़ारा है और पानी बहुत चढ़ा हुआ है क्योंकि बारिश कंटिन्यूसली हो रही है कल रात से और रुकी नहीं रही बारिश। देखें बहुत माशाल्लाह बहुत प्यारा मौसम हुआ है। तो अभी मैं बाहर जा रहा हूँ क्योंकि आज 31 दिसंबर की नाइट है और आज न्यू ईयर ईव है। तो आज हम चलते हैं और दिखाता हूँ आज कैसे फायरवर्क्स होते हैं। इस बार मैं दुबई साइड के अजमान जा रहा हूँ क्योंकि मैं देखना चाहता हूँ कि बाहर के फायरवर्क्स कैसे हैं। मैंने दुबई के बहुत देख लिए तो इस बार एक न्यू चेंज लाते हैं और एक नई जगह जाके फायरवर्क्स देखते हैं अजमान में। तो आ जाए।